तो गाइज ये है प्लेटिना 100 ES। तो यहाँ पर देखिए इसमें जो है पहले 2 बार टाइमिंग चेन डली हुई थी और यहाँ पर बहुत जल्द इसमें ये टाइमिंग चेन की साउंड आने लगती थी। तो इसमें हुआ क्या, देखिए मैं आपको दिखा दूँ। जहाँ हम मार्केट में जो है ये जो 94 लिंक की इसमें टाइमिंग चेन होती है ये डालते हैं, तो यहाँ पर होता क्या है, तो जो ये पतली चेन होती है ना, ये बहुत सारी बाइक में जो है जल्द आवाज़ करने लगती है जो फील्ड में चलती है, जिनकी जो है लंबी चढ़ाई होती है। तो यहाँ पर देखिए इसमें ये पहली डली हुई थी, ठीक है। वैसे तो मैं इसमें ये डालने वाला था, ठीक है, और ये इससे निकली है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब मैंने सोचा क्यों ना चलो मैं कुछ इसमें एक्स्ट्रा करूँगा ताकि इसकी टाइमिंग चेन ज़्यादा रिजल्ट दे सके। तो यहाँ पर हम इसमें ये पतली वाली नहीं डालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अब मैं इसके अंदर ये जो हूँ ये डाल रहा हूँ शाइन SP 125 जो 94 लिंक की होती है। यहाँ पर देख सकते हैं 144 इसका MRP है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको यहाँ पर अभी इसमें डाला है। टाइमिंग हम इधर से ही करते हैं, एक्यूरेट टाइमिंग है, आप देख सकते हैं। हमने उधर सा उस साइड का जो है ये कवर खोलने की जरूरत नहीं पड़ती, तो यहीं से हम इसका टाइमिंग कर देते हैं। ये बिल्कुल टॉप पर किया और यहाँ पर ये दोनों पॉइंट आमने सामने आ गए इस फेस के। तो यहाँ पर देखिए ये जो है यहाँ पर इसमें आप देख सकते हैं आप ये कितनी टाइट है, ठीक है। हल्की इसमें जो है यहाँ पर प्ले होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए हम इसके एडजस्टर को आपको यहाँ पर लगा कर दिखाते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि हमने इसके जो है बोल्ट नहीं लगाए, लेकिन यहाँ पर देखिए टाइमिंग चेन कितनी टाइट हो चुकी है और यहाँ पर जो इसका टेंशनर है इसमें अभी भी यहाँ पर गैप बना हुआ है। तो आप यहाँ पर इसके अंदर ये मोटर लिंक की टाइमिंग चेन डाल सकते हैं। जो भाई वैसे इन बाइक के अंदर ये मोटर लिंक की टाइमिंग चेन यूज़ करता है, इनमें डालता है, तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो आप इसके अंदर जो ये रोलन की टाइमिंग चेन होती है मोटर लिंक की, जो आप 125 सीसी की बाइक में डालते हैं, होंडा शाइन SP वगैरह, तो आप इसमें डाल सकते हैं। तो आपकी मर्जी है भाई, मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि आप इसके चक्कर में पड़े या ना पड़े। देखिए सबका अपना तरीका होता है काम करने का, और मैं आप लोगों के साथ अपना ये एक्सपीरियंस ही शेयर करता हूँ। तो चलिए अब मैं इसको यहाँ पर फिट करता हूँ, आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर हमने जो है इसके टाइमिंग को कर लिया है, आप देख सकते हैं, और बाकी हमने क्लच वगैरह फिट कर लिया है, इसके अंदर ऑयल डाल लिया है। तो हमारा टाइमिंग परफेक्ट हो चुका है और हमारा बाकी सामान अभी यहीं पर पड़ा हुआ है। तो यहाँ पर चलिए मैं जल्दी से पहले इसकी बाकी फिटिंग कर लेता हूँ और इसके बाद आपको इसको स्टार्ट करके दिखाता हूँ तो कैसे इसकी आवाज़ बनेगी। तो यहाँ पर चलिए हमने इसको फिट किया है, अब मैं आपको उसकी साउंड सुनाता हूँ। तो गाइस जैसे कि हमने आपको दिखाया कि हमने अपनी प्लेटिना 100 कंफर्टर में जो है यहाँ पर ये टाइमिंग चेन डाली है और इसके अंदर भाई ने 2 बार पहले टाइमिंग चेन डलवा ली थी और यहाँ पर हमने अब की बार जो है इसमें ये मोटर लिंक वाली टाइमिंग चेन डाली है इसमें, जो आप देख सकते हैं ये 94 लिंक की है। यहाँ पर शाइन SP और स्टनर तकरीबन 125 सीसी की जो बाइक होती है, डिस्कवर DTI वगैरह, उनके अंदर आपको ये टाइमिंग चेन देखने को मिलेगी। तो आप वो भी डाल सकते हैं भाई, आप अपने तरीके से डाल सकते हैं। लेकिन अगर आप एक एक्सपीरियंस के तौर पर देखें तो भाई मैं तो आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप इसके अंदर ये रोलन की जो है 94 लिंक की ये टाइमिंग चेन डाल सकते हैं। 144 इसकी MRP है और यहाँ पर देखिए बाइक हमारी बिल्कुल स्टार्ट है। आपको यहाँ पर इसके अंदर से हल्की सी भी कोई किसी तरह की साउंड नहीं आ रही होगी। मैं आपको हल्की सी एक्सीलेटर देके दिखाता हूँ। देखिए क्या भी जबरदस्त प्यारी आवाज़ बनी है। तो मैं आपको यहाँ पर एक बात और बता दूं, बहुत सारे भाई हमें बोले हैं कि बाद में की जो टाइमिंग चेन होती है कि उस साइड में लगे, ऐसा कुछ नहीं है भाई। पिछले मैं 2-3 साल से इसके अंदर जो हूँ ये मोटर लिंक की टाइमिंग चेन ही डाल रहा हूँ। शुरू में हमने भी डाली, ज़्यादा रिजल्ट हमें नहीं मिला, तो इसलिए हम जो है इसके अंदर ही मोटर लिंक वाली टाइमिंग चेन ही डालते हैं। तो यहाँ पर इसका रिजल्ट आपको बहुत मिलेगा और ना ही आपको इसमें कोई किसी तरह का इसमें कोई नुकसान होगा। तो मैंने आपको इसमें एक जानकारी देना चाहिए जो हम आप लोगों को प्रैक्टिकल देते हैं। वीडियो अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी अच्छा लगे या जो भाई इस तरह की टाइमिंग चेन डालते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और वीडियो को आप इसको लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।